दोस्तों लेक्सिस है हमारे पास जीएस। कस्टमर के कंप्लेंट है कि इसमें सिक्योरिटी का लाइट जब ब्लिंकिंग करता है तो गाड़ी स्टार्ट नहीं होता है। कभी सिक्योरिटी का लाइट ब्लिंक करते हैं, कभी नहीं करते। तो इस वीडियो में ये अक्सर लेक्सिस का कॉमन फेलियर है। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि इसका जो की एम्पलीफायर है, इमोबिलाइज़र की एम्पलीफायर, वो कहाँ पे लगा हुआ है, तो उसका लोकेशन कहाँ है, वायरिंग डायग्राम इसके कैसा है और क्या क्या चेक करना है। तो ये जो लगा हुआ है ये की एंटीना है, इसको एंटीना कहते हैं। इसमें सिंपल कॉपर वायर होता है, ये सिग्नल को डिटेक्ट करता है और इसका जो एम्पलीफायर है, जो सिग्नल को एम्पलीफायर करता है वो ये है, ये इसका लोकेशन है। ये वापस सिग्नल भेजता है ECM में। तो इसमें कभी कभी मसला आ जाता है, ECM में मसला आ जाता है, EC में मसला आ जाता है, या चाबी की चिप में मसला आ जाता है। तो गाड़ी कभी कभी स्टार्ट होता है, कभी कभी नहीं होता। तो ये चाबी का एम्पलीफायर है, ये जो है की एंटीना है। उसके बाद इसका भी खोलेंगे और इसका वायरिंग आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। इसको हम सिर्फ अभी हीट करेंगे, हीट गन से हीट करेंगे। तो अगर आपके पास भी ऐसा मसला है तो सबसे पहले आपने VVD मिनी X टूल से इसको चेक करना है, चाबी को। पहला स्टेप आपने चाबी को चेक करना है। तो इसका ID कोड सही आ रहा है तो इसका मतलब है इसका चाबी बिल्कुल सही है, ट्रांसपोंडर बिल्कुल सही काम कर रहा है। तो आपने इसको चेक किया, स्टेप बाय स्टेप आपने चेक करना है। आपने ऑटो पे आना है और फिर देखना है ID4C, तो इसका इमोबिलाइज़र का चिप है वो सही है। सेकेंड स्टेप हम इसको खोला, ये एंटीना एम्पलीफायर है। एंटीना के सिग्नल को एम्पलीफाई करता है और वापस ECM में भेजता है। जब हम चाबी इसके सामने रखते हैं तो इसके कितने वायर है, 5 वायर है। इसमें 3 वायर इसका ECM में जाते हैं, 2 वायर जो सिग्नल एक्टिवेट करते हैं उसमें जाते हैं। तो ये इसका ट्रांसपोंडर की एम्पलीफायर है। इसमें 3 वायर जो है, इसके टोटल 5 वायर है। 3 वायर जाते हैं इंजन ECM में, E7 कनेक्टर में जाते हैं 19, 18 और 17 पिन के ऊपर। तो इस वीडियो में हम आपको पूरा डिटेल के साथ बताएंगे कि ये कनेक्टर कहाँ पे लगा हुआ है ECM में। तो इसके पास जाते हैं जो ECM को वापस सिग्नल भेजता है कि चाबी करेक्ट है या नहीं। तो ये इंजन ECM है, इसके पास भेज देते हैं। ये एम्पलीफायर है, अंदर कुछ ऐसा दिखाई देता है। इसको थोड़ा मैं हीट गन लगाऊंगा, हीट गन के साथ पहले कोशिश करूंगा। अगर ये सही होता है तो ठीक है, नहीं तो इसको पूरा सिस्टम को चेंज करना पड़ेगा। ECM के साथ ज़्यादातर मसला, अगर चाबी का ट्रांसपोंडर सही है तो ECM में आता है। तो कभी कभी इसमें लूज कनेक्शन होता है। पुराना गाड़ी है, 99 मॉडल है, तो इससे कभी कभी ठीक हो जाता है। तो ये इंजन के ECM के कनेक्टर है, ये ECM का E7 कनेक्टर है। तो इनमें 17, 19 और 16 जो पिन है वो सीधा इमोबिलाइज़र से आता है। अभी इंजन ECM में भी दिखाते हैं कि ये कौन सा कनेक्टर है। वहाँ पे भी ECM खोल के अपने इसको भी थोड़ा हीट गन करना है, इसको थोड़ा हीट करना है। कभी कभी जो डिसोल्डर हो जाता है माइक्रोचिप का जो टांगे है IC का, इसका जो सोल्डर है वो लूज हो जाता है।
तो इसको इस तरह काउंट किया जाता है 1 2 3 4 5 6। तो ये इसका कनेक्टर है E7। तो काउंट को उसको राइट तरफ से अपने काउंट करना है, कनेक्टर को लेफ़्ट साइड से काउंट करना है। तो अभी दिखाते हैं इंजन ECM। ये इंजन ECM है। तो ये जो कनेक्टर है ये E7 का कनेक्टर है, ये E7 का कनेक्टर है। तो हम अभी ECM को खोलेंगे और अंदर से भी थोड़ा इसको हीट करेंगे। तो ये ECM है। यहाँ पे एक चिप लगा हुआ है IC900। ये चाबी का जो कोड है वो इसको बेचते हैं ECM में, माइक्रो प्रोसेसर को बेचता है कि वाकई चाबी इसका अपना नहीं है। और ये जो कनेक्टर है ये E7 का कनेक्टर है। तो हम यहाँ से भी थोड़ा इसको हीट गन अप्लाई करेंगे और यहाँ से भी इसको थोड़ा हीट गन से इसको हीट करेंगे। उसके बाद इसका जो माइक्रो प्रोसेसर है यहाँ पे भी थोड़ा इसको हीट करेंगे और चेक करेंगे। कभी कभी 50-50 चांस कभी कभी हो जाता है सही। अगर सही नहीं होता तो आपने इसका ये पूरा सिस्टम चेंज करना है। की एम्पलीफायर। और इस वीडियो का मकसद था कि की एम्पलीफायर का लोकेशन कैसा इसको ट्रेस करेंगे, कैसा इसको चेक करेंगे। तो इसको आहिस्ता आहिस्ता सब सोलर को 360 डिग्री पे ऊपर हीट देंगे हीट गन के जरिए। 50% चांस इसके सही होने का रहता है। तो अभी हम इसको चेक करते हैं। तो अभी तो ये लाइट नज़र नहीं आ रहा है, दिन का टाइम है। और अभी गाड़ी को करते हैं स्टार्ट। तो गाड़ी स्टार्ट हो गया है। तो पहले भी कभी कभी स्टार्ट हो जाता था, लेकिन अभी इसको 2-3 दिन ट्राई करेंगे, फिर देखेंगे। अगर गाड़ी सही हो गया तो ठीक है। कभी कभी इस तरह 50 चांस होता है, 50-50। लेकिन अगर सही नहीं हुआ तो इसका ECM समेत पूरा सिस्टम इसका चेंज करना पड़ेगा। तो अभी फ़िलहाल गाड़ी तो स्टार्ट है। अभी ट्राई करने के बाद मालूम पड़ेगा कि सक्सेसफुल है या सक्सेसफुल नहीं। थैंक यू फॉर वॉचिंग।